ये देखिए पहाड़ पूरा टूट चुका है और बुरी हालत, मेरा मोबाइल भीग चुका है, वीडियो बनाता हूँ। आप देख सकते हो बहुत बुरी हालत है, पहाड़ टूट चुका है, पहाड़ टूट चुका है। ये देखिए पीछे चला। आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी बुरी हालत, और हमारे अमरनाथ कैंप बुरी हालत। ये देखिए आप बिल्कुल देख सकते हो आप।